एक पुराने बरगद के पेड़ पर दो प्यारे कबूतर रहते थे। दोनों सुबह सुबह तिनके लाकर मेहनत से अपना छोटा सा घोंसला बनाते। कुछ दिनों बाद घोंसले में दो सुंदर अंडे आ गए। कबूतरी अंडों को संभालती और कबूतर दाना पानी लेकर आता। फिर एक दिन अंडों से दो छोटे छोटे बच्चे बाहर निकले। पूरा घोंसला खुशी की चहचहाहट से भर गया। मम्मी पापा कबूतर अपने बच्चों को उड़ना सिखाने लगे, लेकिन अचानक कबूतर रोने लगा क्योंकि अभी तक किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।